मेरे को बात ही नहीं करनी है आपसे। गौरव जी क्या हाल चाल है? जी बढ़िया। कौन सर? गौरव जी वैसे तो आपको अभी 2 ही महीने हुए हैं, मैं आपके बिल्कुल बराबर वाले घर से बोल रहा हूँ, तो आपसे आते जाते तो मैंने देखा है कई बार और नमस्ते करने की कोशिश करी लेकिन बात हो नहीं पाई थी आपसे, तो मैंने कहा आज फोन करके पता कर लेते हैं। और कैसे हैं आप? जी बढ़िया सर, माफ कीजिए मैं पहचान। अरे कोई बात नहीं है, कोई बात बताइए। आप तो 2 महीने हो गए, कैसा लग रहा है आपको सोसाइटी मोहल्ला सारा? जी अच्छा है, ठीक है। बिल्कुल बढ़िया है जी माहौल। आप तो पूरी तरह शिफ्ट हो गए ना आप तो? अब हाँ जी सर, बस थोड़ा बहुत बाकी है सामान, वो भी आ ही जाएगा। वो धीरे धीरे सब हो जाता है, धीरे धीरे। मेरे ख्याल से भाभी और आप ही हैं, कौन कौन है घर में? हाँ सर, वाइफ और मैं ही। अरे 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मैं तो बल्कि अभी सोच रहा था मैं आ जाऊं आपके पास, तो वाइफ ने कहा नहीं ऐसे अच्छा लगता फोन पे आप। नहीं सर, आपका घर है, बिल्कुल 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 जी, पहचान तो ऐसे ही बनेगी ना जी। मैं जरूर आऊंगा, आप आना कभी, आप आना जी, जी अभी आप घर पे हो? हाँ जी सर, घर पे हूँ। अच्छा आज काम पे नहीं गए आप? नहीं, आज थोड़ा सा बीवी बोली के मदद करवा दो घर में। ओहो मतलब ये तो साहब माननी पड़ेगी। अरे वो तो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट से हो गया ना, फिर उसके आगे क्या है? जी सर बस। नहीं ये तो आप सही कह रहे हो, ये तो ऑर्डर है। अच्छा मैं ना, ये हमारे घर एक काम करता है, मोनू नाम है, हमारे छोटू है, मैंने इसको भेजा है, ये अभी बेल बजाएगा आपके घर की, तो आप वो ले लेना उससे। क्या सर? वो मैंने ना ईयर प्लग भेजे हैं 2, ईयर प्लग जो कानों में लगाते हैं ना, वो भेजे हैं 2। जी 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 है ना? ईयर प्लग उसकी क्या जरूरत है सर? नहीं ईयर प्लग वो इसलिए मैं आपको बताता हूँ क्योंकि अभी गर्मी वो भी बहुत हो रही थी, आपने देखा लाइट भी जा रही है। हाँ, लाइट तो मैंने ना जनरेटर खरीदा है और ये डीजल का साला, ये चलता है, ये तहलका मचा देता है साला, फट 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 फट। तो जब हम चलाएंगे ना तो आप ईयर प्लग लगा लेना, और भाभी जी से कहना वो भी लगा लें, क्योंकि ये बाद में मुझे टंटे नहीं चाहिए कि आपकी जनरेटर की आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, तो आप ईयर प्लग लगा लें, ठीक है? ओ भाई क्या बात कर रहे हो तुम? मैं कह रहा हूँ ईयर प्लग लगा लेना जब जनरेटर चलाऊंगा। अरे ईयर प्लग कौन देता है जनरेटर के लिए? ये बात है, मैं तो दे रहा हूँ ना। तो एक बात बता भाई तू, यार ये जनरेटर इतनी साउंड वाला सोसाइटी के अंदर किसने सलाह दे दी तुम्हें? आएगी नहीं ना साउंड, इसीलिए तो ईयर प्लग दिए हैं, साउंड आएगी नहीं, लगा के रखना, अंदर ठूस लेना आप। वो तू बताएगा अपने को, ईयर प्लग लगाऊं ठूसू? नहीं तो नहीं ईयर प्लग, मैं मेरे को कल को टंटे नहीं चाहिए, जनरेटर तो चलेगा, रात में लाइट भागेगी, जनरेटर चलेगा बस। तू जनरेटर चला के देख। मैं जनरेटर चलाऊंगा, मैं जनरेटर, ईयर प्लग किस लिए दिए है मैंने? मैं तेरी बैंड बजा दूंगा, ईयर प्लग की भी, मैं जनरेटर बजा दूंगा सोसाइटी में, मैं जनरेटर बजा दूंगा, ईयर प्लग लगा लो चुपचाप, बाकी पड़ोसी ईयर प्लग भी नहीं देते हैं, समझ गए आप? मैं बता रहा हूँ, तू जानता नहीं है मुझे अभी। तो आप ही नहीं जानते मेरे जनरेटर को, एक बार पटाखा मार दिया ना खुद लगा लोगे, चलेगा आज चलेगा, रोक लो आप, रोक लो, मैं अभी हत्ता लगवा रहा हूँ, अभी लाइट भाग गया, फिर देखो आप खुद ना लगा लो ईयर प्लग, फिर ढूंढते फिरोगे कहाँ गया, हेलो देखो काम के कार का मेरा, समझ गए आप? देख बात ऐसी है, जनरेटर चल गया ना तेरी कर दूंगा, बस ठीक है, इसमें कंप्लेंट कर दूंगा मैं 2 मिनट में। अरे कंप्लेंट कैसे करोगे? जनरेटर चलता है, किसी को आवाज ही नहीं जाती, आपका बोलते रहो जो बोल। अरे बस ठीक है चलो, अरे चलो यार तुम जैसे पड़ोसी ये बेकार ही निकले यार, मेरे को बात ही नहीं कर, मेरे को बात ही नहीं करनी है आपसे।